हेलो दोस्तों, यह IFB कंपनी की फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन है और जिसमें आप देख सकते हो L175 एरर आ रहा है। तो दोस्तों जो L175 एरर होता है वह हमारे वॉशिंग मशीन में लो वोल्टेज का होता है। अगर वॉशिंग मशीन जहाँ पर है या जिस एरिया में है वहाँ का वोल्टेज 175 से कम होता है, तब हमारी वॉशिंग मशीन L175 एरर दिखाने लगती है। और इसको सॉल्व करने के लिए दोस्तों या तो आप वोल्टेज अच्छा आने का इंतज़ार कीजिए या फिर आप उसमें एक स्टेबलाइज़र को लगाइए जो कि हमारा वोल्टेज L175 यानी 175 से बढ़ाकर 230 कर दे, तो हमारी वॉशिंग मशीन चलने लगेगी।